कोनिचिवा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मजा में? नमस्ते। तो आज की वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं कॉन्ट्रैक्टेड साउंड। ठीक है, कॉन्ट्रैक्टेड साउंड मीन्स कि अभी वीडियो में हम आगे देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कॉन्ट्रैक्टेड साउंड होते क्या हैं। बेसिकली हम इनमें कुछ नए वर्ड्स बनाना सीखेंगे। ठीक है, पुराने जो भी हमने हिरागाना काताकाना की जो पढ़ी है हमने कैरेक्टर्स, उसी से हम एक नया वर्ड बनाना सीखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, हमारा कॉन्ट्रैक्टेड साउंड। ठीक, कृपया आप राइटिंग पे ना जाए, जो हमें पढ़ाया जा रहा है उस पर ध्यान दें। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्टेड साउंड में सीखने के लिए पहले हम जैसे मानते हैं हमने हिरागाना काताकाना पढ़ा था। ठीक है, तो उसमें हमने की, ठीक है, शी, ची, ने, इन सबको बनाना पड़ा था। ठीक है ना, कि इनके स्ट्रोक्स से कैसे हम इनको बनाते, इनके कैरेक्टर कैसे बनाते। ठीक है, एट लास्ट में आते आते हमने उसमें सीखा था कि मतलब लास्ट में ये भी था उसी में या, यू, यू। ठीक है, ये तीनों कैरेक्टर भी उसमें थे। ठीक है, अब हम इस की को और इस या को जोड़ के कौन सा नया वर्ड हमारे पास आता है वो देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। हमें इस की प्लस या को जोड़ना है। जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे, ठीक है, तो की का के ले लेंगे और ये का या। ठीक है, तो क्या बन गया? ये क्या, ये बन गया क्या। ठीक है, अगर हम इसे लिखें हिरागाना में तो का और या को हम छोटा सा बनाएंगे नीचे, या। ठीक है, हमने ऊपर लिख दिया पूरा क्या और या को हम छोटा सा नीचे बना देंगे या, ये बन गया क्या। ठीक है, ये हिरागाना में लिखा है। काताकाना में सेम जो स्ट्रोक्स में यूज़ होते हैं, कैरेक्टर यूज़ होते हैं, वो यहाँ पर हम डाल देंगे और काताकाना का या जो है यहाँ पे छोटा सा या बना देंगे। ठीक है, तो ये बन जाएगा काताकाना का क्या। ठीक है, बोलते सेम है, बस लिखने का तरीका जो है अलग है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ हिरागाना का बता रही हूँ। काताकाना का पिछली वीडियो से काताकाना की स्क्रिप्ट देख के उसे बनाना सीख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा क्या। ठीक है, इसी तरह अगला हमारा जो वर्ड बनेगा, यहाँ से हम की लेंगे। ठीक है, की प्लस यू, की प्लस यू। ठीक है ना, की और यू को जब प्लस करेंगे तो की का हमारे पास आ जाएगा का और ये पूरा का पूरा यू। ठीक है, तो बन जाएगा ये क्यू, बन जाएगा ये क्यू। अब क्यू, ठीक है, अब ये बन गया क्यू। क्यू को हिरागाना में ऐसे लिखेंगे। पिछली बारी में थोड़ा गलत हो गया, ये हुआ लैक ऑफ प्रैक्टिस की वजह से। अगर हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं इनको तो ऑब्वियसली हम भूल ही जाएंगे। अब आता है हमारा यो। ठीक है ना, तो हम यहाँ से की लेंगे, प्लस करेंगे यो, की प्लस यो क्या बन जाएगा? क्यों, है ना। अब क्यों को लिखेंगे कैसे हिरागाना में? दिस इज हमारा क्यों, छोटा सा यो, क्यों। ठीक, तो ये हमारा देखो की था, की प्लस क्या या बना क्या, की प्लस यू बना क्यू, की प्लस यू बना क्यों, क्या क्यों क्यों। ये बिल्कुल हिंदी में हमने जब बचपन में 12 खड़ी पढ़ी होगी तो बिल्कुल उसी की तरह है। का की को के को हम पढ़ते थे ना, तो इसमें भी सेम वही आ गया है। तो हमने इसमें जैसे हम हिंदी मात्राएं सीखते थे, हम यहाँ पर ये कॉन्ट्रैक्टेड साउंड सीखने पड़ रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट शी। ठीक है, शी का यूज़ करेंगे हम, एक मिनट, शी। ठीक है, अब शी प्लस या करेंगे हम तो क्या बनेगा? ये शी प्लस या शा, सी प्लस या शा। ठीक है, शा को कैसे लिखेंगे? ये हमारा शा और छोटा सा हम बनाएंगे या, शा। ठीक है ना, शी को ही लिखा है, उसमें हमने या जोड़ दिया है, बट हमने लिखा शी या, पढ़ेंगे उसे शा। ठीक है, सेम अगला बनाएंगे हम ऐसे ही। ये क्या बनेगा? शू। क्या बनेगा? ये शू। ठीक है, तो सीधे हम हिरागाना में लिखते हैं
हम ये रोमा जी का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है ना। अब से हम जो भी वीडियो पढ़ेंगे हम डायरेक्ट उसमें हिरागाना, काताकाना या कांजी में मिक्स करके लिखेंगे, क्योंकि रोमा जी की वजह से फिर आगे चल के बहुत कन्फ्यूज़न हो जाती है। और सेम क्योंकि हमने इंग्लिश में पढ़ाई है ABCD, तो हमारे मुँह से साउंड भी इंग्लिश के अकॉर्डिंग ही निकलता है। बट अगर हम हिरागाना एंड काताकाना डायरेक्ट मतलब इसमें लिखते हैं तो हमारी प्रोनाउंसिएशन भी सेम जैपनीज़ की तरह होगी और प्लस हमारी प्रैक्टिस भी होती रहेगी लिखने की, ठीक है। तो ये हमारा शा और यू को हमें कैसे करना है, यू हमारा ये यू, ठीक है ना। तो क्या बन गया ये शु, ठीक है, ये बन गया हमारा शु। सेम ऐसे ही हमें बनाना है शी प्लस यू करेंगे तो शी से आ जाएगा हमारा शा और यो से हमारा छोटा सा यो, ये यो छोटा बनाना है, शी और यो, शो, ठीक है, शो। यानी जो हमारी जो ये या यू है इन्हें छोटा करके बनाना है, थोड़ा सा नीचे की तरफ थोड़ा, और बाकी जो जिस भी हम साउंड का इस्तेमाल कर रहे हैं मतलब जो भी वर्ड बनाना है उस वर्ड को हमें आगे बढ़ा करके लिखना है। अब नेक्स्ट हमारा आता है ची, ची, ठीक है, क्या ये ची, ची को पता ही हो कैसे बनाते हैं हम लोग, ची यू करके बनाते हैं ना, ठीक है। तो ची प्लस या क्या बनेगा ये चा, ची प्लस या चा, ठीक है, चाय वाला चा। तो चा के लिए सबसे पहले हमने ची का ये ले लिया, ठीक, यानी कि हम इसे लिखेंगे ची बट पढ़ना में ये चा है, ठीक है। और आ, ठीक है ना। तो या को हमने यूज़ कर लिया आ के लिए, चा, क्या बन गया ये चा, ठीक है, चा, CHA चा। अगला ऐसे ही हम बनाएंगे ची प्लस यू करके चू, च यू, चू, क्या बन गया ये चू। इसी तरह अगला बनाएंगे चा प्लस यू करके च यो, चो, क्या बन गया ये चो, CHO चो, चो, चोर वाला चो, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम नी पे, ची के बाद आएगा हमारा नी, नी, नी को हम कैसे बनाते थे, हिरागाना में इसकी स्ट्रोक कुछ ऐसी थी, ठीक है ना। तो सेम ही यूज़ करने वाले हैं हम। सबसे पहले हम पढ़ेंगे नी प्लस या, ठीक है ना, नी प्लस या। तो या को हम ये छोटा सा देख रहे हैं आप, ये बनाएंगे ना, और नी के लिए हम यूज़ करेंगे। तो हमें नी प्लस या क्या बन गया है न्या, ना या न्या, न्या, ठीक है। इसी तरह नी प्लस यू, न्यू, नी यू, न्यू, न्यू, ठीक है। अब नी प्लस यू कर देंगे तो ना और यू, न्यू, न्यू। नेक्स्ट है हमारा नी के बाद ही, ठीक, ही के लिए हम ये यूज़ करते हैं कैरेक्टर। तो हम बनाते हैं हा या, या, ठीक है, ही प्लस यू, हा, ठीक, और यू के लिए यू। नेक्स्ट ह यू, ह्यो, मी, मी को कैसे बनाते थे हम, यू करके कुछ बनाते थे ना कैसे। तो इसी से हम स्टार्ट करते हैं अपने कॉन्ट्रैक्टेड साउंड को बनाना। अब तो ये बहुत आसान हो गया होगा, आप भी आराम से बना सकते हैं। माँ या म्या, माँ यू, म्यू, माँ यू, म्यू, ठीक है, माँ यू, म्यू, म्यू। नेक्स्ट री, ठीक है,
रे के लिए क्या था हमारा, छोटा सा एक बड़ा सा, ठीक है। तो इसी से स्टार्ट करते हैं, रा या, रा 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 यू, रू रू, रा यू, रू, ठीक है, रू। सेम जितने भी हमारी आई वाले कैरेक्टर थे ना, हमें हिरागाना से उठाने हैं और उसे कॉन्टेक्ट साउंड में मिला के नया साउंड बना देना है। तो गी को कैसे लिखते थे, का पे हमें तेन लगा देना, बन जाएगा हमारा गी। का था ये, का पे हमें तेन लगाना था ये, ठीक है। तो तेन लगाते ही बन जाएगा ये गी, ठीक। तो ये रहा हमारा ग या, ग्या, ग यू, ग्यू, ग यू, ग्यो। नेक्स्ट है हमारा जी कैसे बनाते थे, शा बना के उस पर तेन लगाना है, क्या बन गया हमारा, क्या, जी, ठीक है ना, शी से जी। अब हम इसे करते हैं ज य, जा, ठीक है ना, ये बनेगा जा। अभी जे ए जा होगा, जे वाई ए जा नहीं, जे ए जा, ठीक है, जा। नेक्स्ट ज यू, जू, ठीक है। अब इसमें जे वाई यू नहीं होगा, जे यू जू होगा, जू जू, ठीक है। अब इसमें भी ज यू, ज यू, जो, जे ओ जो, ठीक। अब आते हैं हमारी बा की बारी, ठीक है। बा की लाइन से हमने लिया है बी को, ठीक। अब बी कैसे बनता है, हा लेना है हमें, हा पे लगा देना है हमें तेन, बन गया हमारा बी, ठीक। अब हम बी का यूज़ करके हम बाकी जो है वर्ड्स बनाएंगे। ब, ठीक, ब और या, छोटा सा या, बा या, बा, ठीक। नेक्स्ट बा और यू, बा और यू, ब्यू, ठीक है, बा यू, ब्यू। सेम बा यू, ब्यो, बा यू, ब्यो। नेक्स्ट है हमारा पी। सेम इसी हा का यूज़ करेंगे हम, पी के लिए भी इसी हा का यूज़ करेंगे। हा पे हमें क्या लगाना है, एक मारू, सर्कल। हा पे जैसे हमने सर्कल लगा दिया बन गया ये पी, ठीक है ना। ये बी की लाइन को हमने पी में चेंज कर दिया, बस तीन हटा के यहाँ पे क्या कर देना है हमें, मारू, ठीक है। तो इसी से हम अगला बनाते हैं। तो ये हमारा पा या, प्या। नेक्स्ट पा यू, प्यू, पा यू, प्यो, ठीक है। तो ये थे हमारे कॉन्ट्रैक्टेड साउंड। आप ऐसे ही यूज़ करके कॉन्ट्रैक्टेड साउंड को बना सकते हैं। काटाकाना भी इसको लिख सकते हैं। काटाकाना में लिखने के लिए आपको कुछ वीडियो देखनी होगी और वहाँ से कैरेक्टर को लर्न करना होगा, और जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी आसानी से आप ये बना सकते हैं, ठीक है। तो ये ग्रामर का पार्ट था, ठीक है ना। ये ग्रामर का हमारा पहला सेशन है। तो अभी आगे हम डबल कॉन्ट्रैक्टेड साउंड, डबल कॉन्सोनेंट आते हैं तो वो कैसे करते हैं, लॉन्ग साउंड्स को कैसे प्रोड्यूस करते हैं, ये भी सीखेंगे। तो उसके लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आरिगातो गोजाइमास।